नमः शिवाय। ओम नमः शिवाय। तृतीय सर्ग साधना पर्व। कर कठिन महत संकल्प हृदय में पावन, वह चली खोजने प्रियतम शिव मन भावन। उनके तन का तप तेज छा गया वन में, फैली उनकी वह कांति सकल त्रिभुवन में। है विविधि विधाता लेख भरे विस्मय से, लगता है निर्भय काल भ्रमित है भय से। अपनी ही करता रहता आप समीक्षा, है चला शक्ति की लेने कठिन परीक्षा। रख विशद शंभु का रूप पार्वती मन में, जागी सात्विक सत अग्नि शांत तम तन में। हो गई शिखा सी दीप्त एक ही पल में, रवि की आभा भी क्षीण हुई जल थल में। हिमवान रहे आश्वस्त मात घबराई, उमा उमा कह गिरी भूमि चकराई। तब से ही नाम उमा शैला ने पाया, हो गई आप अपनी ही मोहिनी माया। जागी तप की नवसाद जगी नवतंद्रा, पार्वती प्राण ने गही अलौकिक मुद्रा। तेजस्वी मुख से लगी ज्योतिषी झरने, वह भूल जगत को लगी तपस्या करने। शिव श्वास श्वास में रोम रोम में छाए, कुंदन सी तपती देह अग्नि सकुचाए। सब प्रकृति खड़ी थी हाथ जोड़ भरमाई, सबके अंतर में शैला शिवा समाई। झुक झुक कर करते वजन आम्र पल्लव ने, कर दिए समर्पित बहु रसाल चरणों में। पर शैला की सब भूख प्यास सोई थी, उनकी आत्मा शिवरंध्र बीच खोई थी। ऊंचे पर्वत पर नील गगन के नीचे, पादप पग तल पर पड़े अश्रु से सींचे। बैठी पद्मासन बांध पलक पट मीचे, कृष्णा जिन देह लपेट वक्ष तक खींचे। अद्भुत था उनका रूप हृदय चितहारी, कर सके लेखनी प्रकट नहीं अधिकारी। काले घुंघराले केश धरणी को छूते, लगते थे सो सो सर्प शंभु मन चीते। मस्तक पर बेंदी लाल अग्नि बरसाती, लगती मणि कोई मुक्त घटा सरसाती। हो गए पपोटे श्याम तपस्या बल से, लगता था काजल लगा गया विधि छल से। चंदन सी बाहें मृदु मृणाल सी सुंदर, हो गई अचल निश्चल समाधि में तत्पर। अद्भुत दिखती वह श्याम हरिणी मृग छाला, जिसने शैला तन ताप संभाला पाला। करचित नियंत्रित बैठी ध्यान रमाए, हो गई शिलासी अचल शंभु चितलाए। अद्भुत प्रकाश अद्भुत आभा फैली थी, जिनके सन्मुख सब सृष्टि प्रभा मैली थी। जो वन्य जीव थे हिंसक और कुचाली, वे ही करते थे शैला की रखवाली। ऋतुएं आती जाती प्रभाव ही ना थी, शैला सुस्थिर चित शांत ब्रह्मलीना थी। आतप वर्षा और शीत एक से लगते, हेमंत बसंत शरद सब मिलकर रहते। सब प्रभाहीन थे शिवा प्रभा के आगे, सबने निज ऋतु के सहज भाव थे त्यागे। ऊंचे विशाल पर्वत पर नभ के नीचे, चहुं ओर जलाकर अग्नि रही दृग मीचे। अति भीषण आतप पवन उगलती ज्वाला, थी जेठ दोपहरी मानो अग्नि कराला। सूरज की आंखें रक्तिम अतिशय लोहित, लगती बरसाती अग्नि भूमि पर क्रोधित। हो गया श्वेत मुखलाल अग्नि में तपकर, खो गई देह की अग्नि अग्नि में जलकर। इस कठिन ग्रीष्म में चहुं दिशि अग्नि जलाए, गिरिजा गिरिवर पर बैठी ध्यान रमाए। तन पर बह बह कर श्वेत सलिल जम जाता, भस्मी पर तन की शिव के चित्र बनाता। डालों पर कोमल सुमन सुमन जब सूखे, हो गए सुकोमल अधर उमा के रूखे। हठ योगी सा हठ साध सहज बैठी थी, चर अचर सभी में अग्नि सदृश बैठी थी। वृक्षों की डाले झुक झुक व्यजन डुलाती, सर सर करती लगती ताप बढ़ाती। हो गई श्वास निश्वास ग्रीष्म में तपकर, तप को आतप ने तपा किया अति दुष्कर। ऊपर तपता था सूर्य चतुर्दिक ज्वाला, लग रही स्वर्ण की मूर्ति तपस्विनी बाला। विरह अग्नि और प्राण अग्नि ताप ने मिलकर, लिख दिए कई इतिहास समय मानस पर। था ताप पिघलते शिखर पांव के नीचे, कर सके न विचलित रही शिवादृग मीचे।
ध्यानस्थ प्राण में अपने शंभु बसाए, ऋतु के प्रभाव से संयत हृदय बचाए। डरते डरते सूरज पृथ्वी पर आता, शैला के तप को देख बहुत सकुचाता। भीषण या तप से त्रस्त हुए वनचारी, पल्लव पल्लव अर सुमन सुमन सुखकारी। सब हरिण व्याघ्र शिशु शावक कटुता तज कर, बैठे थे दुबके एक निकट सब मिलकर। सबके तन प्राण हुए आतप से आहत, सब भूल गए अरिभाव हुए शरणागत। जब सुमन सुमन सूखी डालों से टूटे, बिछ गए भूमि पर लेकर रंग अनूठे। जब पशु पक्षी जलचर थलचर नभचारी, हो गए विकल व्याकुल आतप से भारी। तब देह तपाती पंच अग्नि में सादर, गिरिजा गौरी कल्याणी हुई दिवाकर। लगती ज्वाला सी दीप्ति शिखा सी उज्ज्वल, सखी देख देख तप होती क्षण क्षण विह्वल। यह कठिन तपस्या देख देव घबराए, सबने शीतलतम सुमन सुखद बरसाए। सूरज ने भी तप किया हृदय परिवर्तन, मांगा मेघों से नवल श्याम अवगुंठन। फिर उमड़ घुमड़ कर मेघ गगन पर छाए, रवि की किरणों का ताप घटाने आए। तपती धरती की देखी कठिन समस्या, गिरिजा की तपती देह पवित्र तपस्या। चुपके चुपके निशब्द गिरे घन नभ पर, चपला चमकी निशब्द मेघ के उर पर। निशब्द रहे सब दादुर झिंगुर धावन, निशब्द नाचते मोर मौन था सावन। उस तपस्विनी साध्वी गौरी गिरिजा का, मन ताप घटाना कठिन कार्य दुष्कर था। तन ताप घटाने को उद्धृत हो मन में, गिर गिर कर छाए मेघ शिखर प्रांगण में। वर्षा की पहली बूंद गिरी मस्तक पर, हो गई छन्न तप ताज तेज में तप कर। फिर गिरी दूसरी बूंद पलक पर अटकी, श्वासों की गति से छिटक भूमि पर भटकी। कुछ बूंदे पलक बरौनी बीच फंसी थी, प्रेमाश्रु सदृश रोमावली में उलझी थी। कुछ बूंदे गौरी के गालों पर गिरकर, हो गई धुआं उड़ गई पवन से मिलकर। कुछ बूंदे गिरकर तप्त अधर पाटल पर, हो गई विकल निस्तब्ध सत्व निज खोकर। रोमावली पर बंकिम हो लहर लचकती, एक बूंद सर्पणी सी बह चली सहमती। उन्नत उरोज पर गिरी बूंद सुख पाई, ममता के आंचल में लेती अंगड़ाई। हो गई बूंद कृत कृत्य नाभि में सोकर, कुंडलिनी जागृत हुई काल गति खोकर। फिर बूंदों ने इतिहास नया रच डाला, बन गई चरण को चूम मुक्ति की माला। तन से जब खेल रही थी नन्ही बूंदे, शैला थी शिव में लीन पलक दल मूंदे। चहुं और बर्फ ही झर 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 बूंदों ने झड़ी लगाई, तन ताप न किंचित घटा सकी सकुचाई। इस भांति महातपलीन शिवा के सन्मुख, वर्षा ऋतु होती गई आप अंतर्मुख। अंकुर अंकुर पर नव हरितिमा छाई, धरती ने नूतन हरि ओढ़नी पाई। जल प्लावन ने सब हृदय मैल धो डाले, पर धो न सका वह उमा हृदय के छाले। पल पल क्षण क्षण कर दिवस बीतते जाते, शैला के तब की कथा सहर्ष सुनाते। आ गई एक दिन सुखमय शरद जुनाई, धरती पर मोहक मदिर मृदुलता छाई। चहुं और चांदनी छिटकी स्वच्छ सलोनी, हो गई प्रकृति की घटा विविध विधि लोनी। बरसा अमृत उस रात्रि किरण कर तल से, चर अचर हुए सब मुग्ध मनोभव छल से। उस शुभ्र रात्रि में शुभ्र शिखर पर जलती, स्फटिक शिलासी शुभ्र शैलजा लगती। शीतल सात्विक क्षीरोदधि सदृश भुवन में, शशि ने भर दी शीतलता मृदुल पवन में।
पर शैल सुता विरह अग्नि नहीं बुझा पाई। हो गई शरद ऋतु विफल विफल शीतलाई। शिव शिव कहता मन ताप पार्वती मन का। हो गया हृदय का ताप सकल त्रिभुवन का। चहुं दिशि झरते अमृत में भीग रुई सी। हो गई देह गौरी की छुई मुई सी। निज तप के बल से देह भान विसराए। गिरजा बैठी ही रही समाधि लगाए। निज आभा खो कर शरद जुनाई बीती। सब लुटा अमृत का कोश हो गई रीति। पशु पक्षी प्रहरी से नित जागृत रहकर। सुस्तंभित रहते मुग्ध तेज मुख लख कर। धीरे धीरे शीतलता गहती रातें। घिर आई कोहरे से करती दो बातें। फिर झरने लगी बर्फ नित नील गगन से। तन ताप तोड़ता झरता शीत पवन से। रुई के फाहों से बर्फीले बादल। झरझर कर करने लगे प्रकृति को घायल। जम गई नदी कल कल ध्वनि हुई विसर्जित। जम गई बर्फ वृक्षों पर सहज समर्पित। चहुं ओर बर्फ ही बर्फ बिछरी शिखरों पर। पक्षी दुबके थे बर्फ मड़ी विवरों पर। जल पक्षी सरोवर हिम से मंडित। उड़ गए भूमि की ओर हृदय से कंपित। सब ढोर उतर आए बरबस घाटी में। उर्जित उष्मा के स्वप्न मिले माटी में। हो गया हिमाचल अंचल सूना सूना। बढ़ गया शीत साम्राज्य चतुर्दिक दूना। हिम से बोझिल हो पवन कांपती थर थर। गिरजा की उष्मा से पाई सुख क्षण भर। रह गई चकित आश्वस्त खड़ी शीतलाई। तप तेज ताप से मिटी सकल प्रभुताई। हिमपात बीच हिमगिरि पर ध्यान अवस्थित। गिरिजा को देख सकल त्रिभुवन था चिंतित। सब भूख प्यास को भूल शैलजा रानी। हो गई स्वयं हिमखंड विश्व कल्याणी। हिमगिरि की बेटी हिम प्रपात के नीचे। बैठी थी शिव में लीन पलक दल मीचे। ध्यानस्थ शिवा लगती थी अचल शिलासी। अति श्वेत शुभ्र शीतल सात्विक कपिलासी। जब उपल वृष्टि करती नभ से ऋतु आई। जब थर थर कांपी देह बड़ी शीतलाई। जल में प्रविष्ट हो विकल तपस्या करती। हो गई शिवा शिवलीन अग्नि सी जलती। यह देख महत आश्चर्य शीत चकराया। निज अति नगण्य अस्तित्व देख घबराया। जो अखिल विश्व को कपा रहा था थर थर। हो गया शिवा के निकट अवश्य सा पतझर। शीतलता हार गई शैला के आगे। भयवश उसने निज गुण अवगुण सब त्यागे। फिर हाथ जोड़कर स्तुति करती मन में। लौटी शीतलता अपने दिव्य सदन में। बोली बसंत से हार गई मैं भाई। शैला के तन का ताप नहीं हर पाई। हे कुसुमा कर ऋतुराज शरण में आई। पृथ्वी को कर दो स्वर्ग सदृश सुखदाई। भर दो सुमनों से दिव्य धरणी का आंचल। कर दो सुरभित अति सुखमय दिव्य हिमाचल। ले जाना अपने साथ पिकी को सादर। हर लेगी मन का ताप कुहू कू गाकर। पोखर पोखर में कमल खिलाते जाना। अलअड़ नदियों की मृदु कछार बन जाना। बोराई डालों पर पल भर थम जाना। जब कली कली खिल जाए भ्रमर बन जाना। यह सुनकर चला बसंत कुसुम धनु खींचे। संस्कृति में भरता प्राण पलक कर नीचे। चहुं और सुरभि सी फूटी अति सुखदाई। पिघला सरिता का हृदय विमल गति पाई। धरती के कण कण को अति भव्य बनाता। अणु अणु में मोहक मादक द्रव्य छुपाता। आ पहुँचा मधुर बसंत उसी आश्रम में। थी गिरिजा जहाँ शिलासी संस्थित तप में। जलती धूनी का धूम्र पी रही आँखें। लगती सुस्थिर संयत श्यामल दो पाँखें।
पलकों के नीचे शाम सुरमई छाई, सुदियों ने जैसे काजल रेख लगाई। माथे की बेंदी से जरती थी ज्वाला, शिव शिव रटती श्वास हुई मणिमाला। मृगछाला तन पर भीग भीग कर सूखी, हो गई शीत से आद्र आद्र से रूखी। थी छवि अनूप अद्भुत अपूर्व सुखदाई, महिमा गिरजा की तप अर्जित प्रभुताई। रह गया चकित सुस्तंभित तब कुसुमाकर, झुक गया चरण में मैं का भान भुलाकर। चहु और जगी संस्कृति में तब अरुणाई, तरुवर से लिपटी लता लता हर्षाई। फूलों से बोझिल हुई वाटिका प्यारी, सुरभित सुमनों से उलझी क्यारी क्यारी। झर झर झरते मधुमय प्रपात गिरिवर से, भरते मन में आह्लाद सुकोमल स्वर से। कल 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 ध्वनि खींच रही प्राणों को, मन मत फिर लेकर साथ चले वाणों को। कुसुमायुध से निकले शर सहज सलोने, करते थे मन पर मार अनोखे टोने। सोकर जागी धरती लेती अंगड़ाई, पीले वस्त्रों से झांक रही अरुणाई। कानन कानन मलयानिल सुर भी लुटाती, आ गई धरणी को मोहक मदिर बनाती। पशु पक्षी मानव सभी हुए मत वाले, सबके मानस में उपजे भाव निराले। पर केवल शैला रही अकंपित हृदय, अति मौन शांत निस्पृही शंकर की विजय। तनवंगी तप कर तीरथ बनाए मन को, विरही प्राणों में भरती विपुल तपन को। बैठी थी अतिशय शांत अकंपित काया, लगती थी मोहिनी मूठ मंत्र की माया। ग्रह छोड़ा छोड़ा सहज साथ स्वजनों का, छोड़े सब सुख के साज राज भवनों का। फिर अन्न और जल छोड़ पर्ण दो खाए, हठ योग धारती गई शंभु चित लाए। फिर छोड़ दिया सूखे पत्तों का भोजन, हो गई अपर्णा करुणा का गोरोचन। गिरजा गौरी शैला पर्वत की कन्या, पा गई एक नव नाम अपर्णा धन्या। सब ऋषि महर्षि योगी पीछे ही छूटे, शैला ने तप को मानक दिए अनूठे। उस दिव्य ज्योत्सना से ज्योतित काया की, ब्रह्मा की अनुपम सृष्टि अलख माया को। देखा बसंत ने हुआ अवश्य अनुरागी, रख दिए सभी आयुध होकर वैरागी। बोरी बोरी डालों पर मौन पिकी थी, मुग्धा मानिनी अति शांत उदार शिखी थी। बर्फीली चट्टानों पर शून्य घना था, शैला के मस्तक पर आकाश तना था। फूलों के झुरमुट पर जो गुनगुन गाते, शैला के तप को देख मौन हो जाते। मुख कमल चूमती अद्भुत दिव्य तितलियाँ, लगती थी केशों में उलझी पंखुड़ियाँ। उस प्रांगण में बैठा उदास कुसुमाकर, जब डूब गया शिव की स्मृति में सादर। देखा उसने शिव को बट रूप बनाते, फिर देखा उनको निकट शैल जा जाते। शिव के रखते ही चरण प्रभासी छाई, मधुमय बसंत ने निज गरिमा सी पाई। फिर लगा महकने कानन कानन पावन, फिर लगे नाचने मोर शिवा के आंगन। बटु का स्वरूप धर पहुँचे शिवा के आगे, शिव ने कुछ अटपट वचन कहे रस पागे। खुल गए पलक दल पार्वती के क्षण में, छा गया विपुल उन्माद सकल त्रिभुवन में। तेजस्वी मुख से मृदु आभा झरती थी, आनंदित करती प्राण प्रेम भरती थी। उस ब्रह्मव्रती का रूप वेश मनहारी, करता था मन को संयत शांत सुखारी। हो गया प्रकाशित सुरभित सारा आश्रम, खुल गए तमस के मरम भरम के माध्यम।
सब भांति किया सत्कार दिया, कुश आसन बैठाया देकर, अर्ध विविध कर अर्चन। अति निपुण अतिथि सेवा में थी शर्वाणी, आगत के स्वागत में डूबी कल्याणी। बहु कंद मूल फल भोज्य सामने करके, वे बैठ गई कर जोड़ निकट मुनिवर के। मुनिवर ने भोजन किया बड़े आग्रह से, फिर किया वहीं विश्राम सुखी हो मन से। होकर प्रसन्न गौरी से पूछा साग्रह, क्यों इस वय में यह तप का कठिन दुराग्रह। क्यों साधी तुमने इतनी कठिन तपस्या, हिमवान गेह में उपजी कौन समस्या। फिर बहुत प्रशंसा की शैला के तप की, निध्यासन की अंतर के अजपा जय की। फिर कही हृदयगत अंतरंग कुछ बातें, जिनके कारण दुख सहे सही बहु घाते। मन में बैठी कुछ ऐसी बात बताई, जिनका उत्तर देते शैला सकुचाई। झुक गए शील से नयन मौन ही रहकर, कह दी मन की हर बात हृदय से झुककर। बटु के प्रश्नों पर आप रही चुप साधे, कुछ कह न सकी क्यों शंभु चरण आराधे। फिर इंगिती से अली को अपनी समझाया, कह दो अली मन का सत्य तप्त क्यों काया। सखी ने सब कुछ विस्तार सहित कह डाला, शैला का शिव से प्रेम प्रसंग निराला। यह कठिन साधना साधु शैल प्रिय वर को, है खोज रही निज प्राण शंभु हरिहर को। फिर कहा शंभु के हेतु सकल आराधन, है शिव शंकर ही शैल सुता सुख साधन। सखी बटु से सखी की व्यथा लगी जब कहने, थम थम कर आंसू लगे नयन से बहने। मुंद गए पलक दल शैला सुत के क्षण में, जागी शिव की छवि मूर्ति शिवा के मन में। तब देख पीर से पागल शैल सुता को, बटु ने आश्वासन दिए स्नेह सिकता को। अति शांत भाव से संयत कोमल स्वर में, मन शांत किया शैला का अवश्य प्रहर में। पर कुछ क्षण में तेवर बदले मुनिवर के, वे लगे बताने दोष सभी शंकर के। बोले तुम अतिशय सुंदर हो कल्याणी, शिव है विरूप अतिशय क्रोधी अभिमानी। सुनकर शैला के मन में जागी ज्वाला, हो गई क्रोध से काली रूप कराला। कापी थर थर हो ताम्रमुखी शर्वाणी, फिर बोली शम्य सी कठोर करवाणी। तुम समझ न पाए शिव को हो अज्ञानी, शिव सा उदार है कौन विश्व में दानी। विषधर को भी जो गले लगा सकते हैं, बोलो किसमें ऐसी अपूर्व क्षमता है। तुमने उनका बस बाहर रूप ही देखा, तुम क्या जानो वह ज्ञान राशि की रेखा। उनका स्वरूप चिंतन का महत्व विषय है, उनका शरणागत रहता सदा अभय है। वे भूत पिशाच नगण्य जीव अपनाए, वे सकल सृष्टि के पालक मित्र कहाए। जिनको विरूप तुम कहते उनसे सुंदर, है कौन हृदय में सोचो अपने मुनिवर। मस्तक पर जिनके चंद्रहास है शोभित, तुम कहते उन्हें विरूप हुए हो मोहित। दो बेलपत्र पाकर प्रसन्न हो जाते, सर्वस्व लुटा कर ही महान सुख पाते। जो सकल सृष्टि के सार सृष्टि के त्राता, वे ही है मेरे जीवन भाग्य विधाता। तुम उनको ही कहते हो अति अभिमानी, हो महामूर्ख बटु निश्चित ही अज्ञानी। वे कामजयी संपूर्ण जगत के स्वामी, इच्छा विरहित है नाथ सदा निष्कामी। अपना रहस्य जो आप स्वयं ही जाने, तुम आए उनका क्या व्यक्तित्व बताने। तुम कहते हो वह हैं शमशान विहारी, अतिशय निर्धन अतिशय क्रोधी भयकारी। वे महिमान्वित प्रच्छन्न रूप रहते हैं,
नित्य सकल विश्व का ताप शाप हरते हैं। जो तुम्हें अकंचन लगते हैं वे त्राता, है वही विश्व में सकल संपदा दाता। शिव रूप शंभु निज भक्तों के रक्षक हैं, सब जीवों के संबल सुख दुख चिंतक हैं। गज चरम पहन ले अथवा वस्त्र निराले, पहने स्वर्णाभूषण या विषधर विष काले। लेकर कपाल जब वृषभ पीठ पर चलते, ऐरावत तज कर इंद्र प्रार्थना करते। पुष्पित परिजात पराग चरण में रखकर, हो जाते हैं कृतकृत्य इंद्र भी क्षण भर। जो सब देवों के देव जगत अधिपति हैं, वे जैसे भी हों इस जीवन की गति है। शिव चरण कमल लोभी ये प्राण भ्रमर हैं, मेरे हित उनसे श्रेष्ठ न कोई वर है। मेरे जीवन सब भांति समर्पित उनको, पापात्मा तुमने दीन कहा है जिनको। फिर सखी से बोली अति क्रोधित हो शैला, लंपट है शठ है अंतर मन से मैला। ये अतिथि नहीं है पूजा का अधिकारी, अति कुटिल कुलिश सम कलुषित है ब्रह्मचारी। कुछ कहने को फिर तन से काँप रहा है, मेरे धीरज की सीमा को नाप रहा है। इसको इसकी मर्यादा सखी सिखला दो, मेरे सन्मुख इससे इसको तुरंत हटा दो। अपने प्रिय की निंदा सुनना घातक है, ये ब्रह्मव्रती सखी नहीं ब्रह्म घातक है। इसके दर्शन से धधक उठी है ज्वाला, भय है न जला दे इसको अग्नि कराला। मुझसे शापित ये यही न सखी जल जाए, कह दो ना लौट कर पुनः यहाँ पर आए। जो सकल जगत के पिता जगत के स्वामी, उनके पितु का यह पता पूछता कामी। जब तक सखी कुछ पूछे या कुछ कह पाए, गिरजा उठकर चल दी निज क्रोध चबाए। इस बाती देख कर शैला सुता को क्रोधित, हो गए शंभु निज रूप प्रकट कर मोहित। आगे बढ़कर जब बाह पकड़ ली शिव ने, बज उठे शंख घड़ियाल चतुर्दिक वन में। प्रियतम को सन्मुख देख बुद्धि चकराई, छलकी गौरी के अंग अंग करुणाई। थर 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 कापी देह चकित कल्याणी, शम्यासी कड़की और चुपी शर्वाणी। पग पीछे हटा न आगे ही बढ़ पाया, थी असमंजस में जड़ी कामिनी काया। मुख पर लज्जा की मृदुल लालिमा छाई, रह गई खड़ी जड़वत अतिशय सकुचाई। दर्शन को व्याकुल हुए पलक दल नीचे, लज्जा ने मन के भाव हृदय में भीचे। हो गई मूक अति शांत तपस्विनी बाला, रवि के सन्मुख जो दिखे दीप की ज्वाला। मधुमय बसंत ने छवि मन मोहिनी पाई, जब शैल सुता की श्वास स्नेह भर लाई। छल के प्रेमाश्रु ब्रौनी बीच रमे थे, गति के शाश्वत अनुबंध थमे सहमे थे। गिरजा के चरणों का अवरोधक बनकर, अति मुग्ध खड़ा था काल काल गति खोकर। शैला कुछ कहती शब्द नहीं मिलते थे, पलकों से केवल अश्रु मात्र झरते थे। रोमावली कंपित होकर श्वेद लुटाती, मन का धीरज सुकुमार सहेज ना पाती। काले काले केशों से ढकती आनन, शैला की आकृति हुई सहज मन भावन। शिव नेत्र भ्रमर से टिके पार्वती मुख पर, आकर्षण में बिंद गए प्रकृति और अक्षर। मुग्धा हरिणी सी नेह जाल में फंसकर, रह गई शिवा अपने में आप सिमट कर। नक से धरती पर सीमा एक बनाती, झुक गई लता सी शिव कर में बल खाती। वह एक महाक्षण हुआ एक युग ऐसा, अति तेज अति दिव्य प्रकंपित सुखमय सावन जैसा। नैनों में बादल अति आनंद भरे थे, अरुणिम लज्जा कण गालों पर बिखरे थे। देखी शिव ने निज प्रियाशील के कर में, खो गए आप भी मोहित भाव प्रवर में। फिर मन में सो भाव अनूठे जागे, हो गए शंभु के नयन प्रेम रस पागे।
निज प्राण विमोहिनी मृदुल मूर्त काया को, उस कंपित कोमल कमल पत्र काया को। सन्मुख पाकर धीरज पल भर में छूटा, अतिशय विमुग्ध हो संयम मन का टूटा। वह बोले सुमुखी तुम हो धरती पर, तुमसे बढ़कर कुछ नहीं श्रेष्ठ अवनी पर। तुम महाशक्ति हो महातपस्विनी बाला, तुमसे गौरान्वित हुआ शंभु मत वाला। हो अति प्रसन्न मैं प्रिय तुम्हारे तप से, हो गया तुम्हारा कृतिदास हूँ कब से। तुम मुझे करो स्वीकार और मैं तुमको, तुम हो मेरा सर्वस्व प्राण प्रिय मुझको। है तुम्हें समर्पित शिवा आज से जीवन, तुम हो मेरी चिर साध्य सत्व जीवन धन। वटु बनकर आया भीख प्रेम की लेने, सर्वस्व समर्पित कर अर्धासन देने। अर्धांगिनी बनकर चिरसंगिनी हो जाओ, कर चुका समर्पित हृदय निकट तो आओ। मेरे मानस की बनो कथा कल्याणी, हो अखिल सृष्टि कृत कृत्य सत्य ऋषिवाणी। यह कहकर लज्जा से विजड़ित काया को, अपने अंतर की तपपूत छाया को शिव ने खींचा फिर अपने हृदय लगाया। हो गई सृष्टि आश्वस्त महासुख छाया। आहत वसंत ने फिर निज सुषमा पाई, छाया चहुंदिशी उन्माद हसी तरुणाई। कोयल ने गाई गीत बजी शहनाई, फिर कर 16 श्रृंगार धरणी मुस्काई। वह अग्नि हो गई शांत महासुख छाया, गिरजा के तपने मन वांछित फल पाया। हो गया हृदय आश्वस्त भाव निधि पाकर, बरसा दिशि दिशि आनंद हंसा कुसुमाकर। शिव की आंखों में झलक रही थी लाली, शैला दिखती थी झुकी चंपई डाली। शिव ने अति संयत हो मन मर्म बताया, मैं तुम्हें मांगने सुमुखी तुम्हीं से आया। यह सुनकर शैल सुता ने संयत होकर, कंपित वाणी से कहा धैर्य निज खोकर। हूँ मैं हिमगिरि की सुता अकेली स्वामी, वे मेरे हित चिंतक है पितु निष्कामी। मेरा सुख ही उनका सुख है चंद्राकर, उनसे ही मुझको आप मांग ले आकर। प्रभु सेवा का अवसर दे उन्हें कृपा कर, वह हो जाए कृतकृत्य आपको पाकर। गदगद वाणी हो गई शिवा की सत्वर, कह गए बहुत कुछ नयन नयन से मिलकर। शिव ने सात्विक सतवृत्ति उमा की जानी, उनकी सन्मति मन में आकी पहचानी। फिर गिरजा को आश्वस्त विविध विधि करके, शिव गए स्वयं निज धाम मोह मन तज के। गिरजा बेसुध सी खड़ी रही मन हारे, बीते अद्भुत क्षण पर सो जीवन वारे। वेणी पहना कर दूर गया था कोई, वह खड़ी रही निस्तब्ध स्वप्न में खोई। शिव का आना मिलना हो जाना अपना, लगता जैसे दिन में देखा हो सपना। पाकर प्रिय का संस्पर्श बड़ी विह्वलता, अस्थिर भावों को मिली महत स्थिरता। टूटी समाधि तो भाव समाधि लगी थी, गिरजा क्षण प्रतिक्षण प्रेम पराग पगी थी। सखी ने गौरी को जब तंद्रा में देखा, खिंच गई हृदय पर शाश्वत सुख की रेखा। बोली अली लौटो अब तो पितृ सदन में, शिव लौटेंगे अति शीघ्र बंधे बंधन में। पितु तुमको पाकर पुनः सर्वस्व पा जाएं, मैना माँ के हृदय कमल खिल जाए। हो गया धन्य वह वन्य प्रदेश सलोना, जिसने देखा तप के प्रभाव का टोना। हो गई साधना सफल तपस्या भारी, जो बना गई शिव अर्धासन अधिकारी। अविलंब चलो घर सुख संवाद सुनाएं, व्याकुल माँ के मन में फिर मोद जगाएं। गति से प्रेरित अति शांत चली शर्वाणी, मन में था शिव का रूप मूक थी वाणी। तपने काया को कंचन रूप किया था, जीवन को अद्भुत अनुपम रत्न दिया था। लौटी जब गिरिजा आंगन बजी बधाई, चहुं दिशि गिरिवर पर सुख सुषमा सी छाई।
कृतकृत्य हुए हिमवान सुता निज पाकर, जिनके सन्मुख लघु दिखते चंद्र दिवाकर। ओम नमः शिवाय। इति श्री साधना पर्व समाप्त। आगे हम सुनेंगे चौथा पर्व, संस्कार पर्व। ओम नमः शिवाय।